नमस्कार दोस्तों, मेरे YouTube चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, सर्दियों के मौसम में कटकटाती ठंड के साथ साथ वायरस और इन्फेक्शन का खतरा भी होने का डर रहता है। आपने अक्सर देखा होगा, इस मौसम में सर्दी जुकाम होने का खतरा सबसे अधिक रहता है। ऐसे में आसपास के अधिकतर लोग फ्लू या बुखार से पीड़ित रहते हैं। हवा में फैले कीटाणुओं से बचना असंभव है, जो आप वास्तव में आपको बीमार बना सकते हैं। इसलिए आपको अपनी प्रतिरक्षा प्रणाली को मजबूत बनाने की जरूरत होती है। आज हम आपको सर्दियों के मौसम में बीमारियों से बचने और प्रतिरक्षा को मजबूत बनाने का एक आसान तरीका बताते हैं। ये एक ऐसा नुस्खा है जो आपकी प्रतिरक्षा प्रणाली को बीमारियों से लड़ने के लिए एंटीऑक्सीडेंट, सफेद रक्त कोशिकाओं और कई एंटीबॉडी को चार्ज करने में मदद कर सकता है। इसलिए सर्दियों में स्वस्थ और मजबूत प्रतिरक्षा के लिए आप अपनी डाइट में कुछ जरूरी मसालों से इस सिरप को शामिल कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, हम आपको बताते हैं कि आप कैसे इन 5 मसालों से बने सिरप को तैयार कर सकते हैं। सबसे पहले जान लेते हैं कि इसमें आपको क्या क्या चाहिए। इस सिरप को बनाने के लिए आपको हॉर्स रेडिश की 1 जड़, 1 बड़ा चम्मच हल्दी पाउडर, सौंफ के बीज 2 चम्मच, 2-3 लौंग, आधा टुकड़ा अदरक, लहसुन की कली, एप्पल साइडर विनेगर आधा कप, पुदीने की पत्तियां, संतरे के छिलके और शहद स्वाद अनुसार। अब जानते हैं इसे बनाने का तरीका। सबसे पहले गैस पर एक बर्तन रखें और उसमें 1 कप पानी डाल लें। अब आप पानी के गर्म होने पर इसमें हॉर्स रेडिश की 1 जड़, 1 बड़ा चम्मच हल्दी पाउडर, सौंफ के बीज 2 चम्मच, 3 लौंग, आधा टुकड़ा अदरक, लहसुन की 2 कली, संतरे के छिलके डालें और पानी को उबलने दें। आप चाहे तो इसमें पुदीना और दालचीनी भी डाल सकते हैं। अब आप अच्छे से पानी के उबल जाने के बाद जब पानी का रंग और स्वाद बदल जाए तो गैस बंद कर दें और पानी को ठंडा कर लें। जब ये मिश्रण ठंडा हो जाए तो आप इसमें पानी के बराबर मात्रा में एप्पल साइडर विनेगर डालें और इसे अच्छे से मिला लें। इसके बाद आप स्वाद के लिए 1 चम्मच शहद डालकर इस सिरप को पिए। दोस्तों, आपको जब भी जुकाम या फ्लू का लक्षण लगे तो ये इम्यून बूस्टिंग सिरप आपको बचाव करने में मदद कर सकता है। इस सिरप में एक साथ कई कीटाणुओं से लड़ने की क्षमता होती है, जो आपको बीमारियों से बचाता है। हल्दी एंटीऑक्सीडेंट के साथ भरी हुई है और इसमें एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं। और इसके अलावा इस सिरप में विटामिन सी की एक उच्च मात्रा होती है। संतरे के छिलके और फ्लेवोनाइड समृद्ध है, जो प्रतिरक्षा को आसान और उत्तेजित कर सकता है और ठंड के दौरान आपके शरीर को गर्म भी रख सकता है। ये सिरप फ्लू जैसे संक्रमण और मतली, पाचन से जुड़ी समस्याओं को दूर करने में मदद करता है। तो दोस्तों, ये थी आज की खास जानकारी। आपको कैसी लगी प्लीज कमेंट कर जरूर बताएं। साथ ही हमारी नई नई वीडियोज के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।